जाए पाए न्यामत खल गया सजा रंग कर करम सुर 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 की सब करो मनाचास गुणजन समझा आहट की दिशा में निश्वास कान से होंठों तक हृदय पर उंगली रखकर बोल, असंभव बातें क्यों करती है? तुम हारोगी तो भी जीतोगी। राजा आएगा तो मैं उसे जौहर दिखलाऊंगी अपने तीर कमान का। जब भावज बनकर आओगी तब कैसे निभा होगा? तुमसे किसने कहा तुम्हारे शहर में आ बसूंगी? राजा की रानी, राई नदी को छोड़ किले में कैद मैं बावली हुई है क्या? जहाँ भी रहूं इस नदी की दमकती धार को अपने साथ रखूं, समेट कर सहज गुत्थियों में बांध कर। मैं नहीं लग जाती, नगर देखूंगी।
सुना राजा को कुछ घाव लगे, कुछ तीर छू गए बस, कुछ बंधु अवश्य घायल हुए, परंतु जो परंपरा बनी हम जीवन को स्मरण मानते हैं, मृत्यु पर कैलाश। राय की नहर बन चुकी है, कुछ विलंब हुआ, नहर को ढकलाना आवश्यक था। एक बात दुख देती है, कुएं अब तक अशुद्ध हैं। राह तरीक सबील पहचान, राह तरीक सबील पहचान। अरत तिहु का मारग जान, अरत तिहु का मारग जान, अरत तिहु का मारग जान। क्या कहूं, बक नहीं फटता। मैंने प्रण किया एक होकर रहेंगे। और गांव कुछ कहेगा तो? नदी ऊपर किसी डूंगर जंगल में चले जाएंगे। भूमि की मूर्छना बस टूटी है, किंतु जीव अब तक उन्माद में है। क्या नए विवाह के बाद मन बदल गया? लाशों को वहीं छोड़ वो तेजी के साथ चल पड़ी। उनकी इच्छा घने जंगल को छोड़कर नदी किनारे होते हुए घर पहुंचने की थी। तीरों पर रक्त सूख गया था। पहाड़ों की ऊंचाइयों को एक जगह ला खड़ा करूंगा, वृक्षों के वंदनवार, इठलाती पत्तियों की छिलमिलियां। मैं राजा महाराजाओं के बोल नहीं समझती, सिर्फ सांक नदी का पानी छूंगी। नहर ले आइए किले में। तेरी छवि की कीर्ति दिशाओं में फैली है। लाखी को अटल का गर्व है, किंतु राजा की कृपा से छुप जाएगा। चुप चुप, राजा सुन लेगा। वो जीती पर रेत रहे। ये राज पेट में दफना के रख, नरवर दूंगी। किंतु मान, तोमर ने हमसे नरवा छीना था, जैसे कल की बात हो। भीतर से जो पाता हूं वह तो कोई नहीं छीन सकता। कोयल की कुकू और परियों को जैसे इन मंदिरों के बनाव सिंघार में एक साथ उतार दिया है। मैं तो देखकर ठगा सा रह गया। बुत भी बेपना खूबसूरत, चाहता था कि उन बुतों को वैसे ही निगल कर पेट में रख लूं, इस बेपना खूबसूरती को अपना लूं।
हमने सुना था आपका यकीन बुतों में है, अब हमने जाना कि आपका यकीन दरख्तों, पत्थरों और तमाम मज़ाहिर में भरा हुआ है। नदी से इनको धो ले और नहा कर घर चल, नदी में कोई सवार ना हो। अपने मन के सलोनेपन के तकाजे से कैसे लड़ जावे वे गरीब, देह को साधने और सांस को संभालने का ही तो काम। मैं वो विद्या सीखूंगी, आप बतलाइए मैं आप जितना कब तक सीख पाऊंगी। समय के साथ आपको कैसे बांधूं? क्या इनाम मिलेगा, कहाँ है तुम्हारा बादशाह?
भोर होते ही सब प्रकट कर दूंगी। इन नटों के छंद का इशारा क्या है? मुझे उनकी संधियों पर विश्वास नहीं। महाराज, हथियार उठाने का वक्त आ गया है। तीरों की नोकें टटोलिए। वीणा के वाद्य की ध्वनि सुन सैनिक भी आपका अनुकरण करने लगे। चाहता हूं दिन भर की लड़ाई से थका तुम्हारे कक्ष में आऊं। आपका भवन कह रहा है मेरे भीतर से लड़ो, मेरे बाहर से। तुम्हारी स्मृति मुझे जितनी शक्ति देगी उतना तुम्हारा साथ नहीं। और वो बोली, मेरे लिए नर्मदा का पानी लाएगा, धर्म थोड़ी ही लेगा, मेरे पैरों की धूल अपने माथे पर चढ़ावेगा। जब मांडव के सुल्तान को पता चला तुम सरीका हीरा कुटिया में है। मेरे पास मंत्र है, यदि कोट के नीचे नहर घूमते होंगे तो पेड़ बचा लेगा। तुम आग में नहाओगी। वसल के दर्जे तक पहुंचने के बाद सालिक एक सच्चे सूफी की शक्ल पा लेता है और उसी के साथ बका के मुकाम पर पहुंच जाता है। जल की छह बूंद से क्या होगा, किसी पुष्प का, किसी मिट्टी का लिंग अभिमंत्रित कर कुआं शुद्ध हो जाएगा। अब जाओ ना, जा। प्यास लगे तो नदी का किनारा पकड़। इस रास को तू धरती में छुपा पाएगा? जल तल मदना तक उजाल पवानी क्या देखिए तो सरबानी तेरे तो सरस्वती तेरे तो सरस्वती घट घट भरपूर जय नाम धरायो ओ बागवानी कर तो सरस्वती तेरे तो सरस्वती घट घट भरपूर रे नाम धरायो भगवानी तेरे तो सरस्वती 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 क्या मुझसे कोई भूल हुई? लेकिन यहाँ कोई किनारा भी तो नहीं। रसना विलय भूतल चरण परण अस्वार पारस घट में। पारस घट में क्या मैं उसका कोई अंश रहा? घट घट बहा रूप अवतरी सुरसती लवण कंचन मृदंग मरुमा
कमक नमक अश्वताल मुख बोल। दीन दीन पीर आहत अवतरी सुरसती। फड़ फड़ हरी उड़ू हय दर्पण तोड़ा। अधर पी भूपति पावन रूप मती शरण पीर की जा। अच्छा तो बताओ मेरे मन में क्या चकोर क्या बात? जरा संभल के जहाँ पना, ये पत्थर बड़े निष्ठुर हैं, कहीं माथा ना चूम ले। मंजिल तक पहुँचकर सजदा ही तो कर सकता हूँ। फिर ये बदहवासी कैसी? क्या कातिल के आगोश में मुमकिन है सुकून? आपके जोड़ का कहाँ है कोई, किसकी हिम्मत हुई आप पर वार करने की? इन तेरे निमकश निगाहों से कौन बचा है? रंग लाई है हिना इस हथेली पे मेरे जख्मों के लहू से।
यकीन ना आए तो पूछ लो। तुम्हारी जुल्फ की अंगड़ाई मेरी हालत बयां कर रही है। मुझे क्यों अपना दोषी ठहराते हैं? मैं तो खुद तुम्हारा गुनहगार हूं। शिकायत तो अपनी बेबसी से है, इन बेजान हाथों से है जो बढ़कर तुम्हारा रास्ता नहीं रोक लेते। हसद इस खुशकिस्मत जमीन से जो आसमां का नूर ओढ़े है। तुम्हारे बगैर खो जाऊंगा मैं, यूं गुमराह न छोड़ो मुझे। मैं मान भी जाऊं तो रेवा को क्यों कर छोड़ के जा सकूंगी? रेवा को मांडव ला सकोगे? कोई जतन करो, तभी ये पद बढ़ेंगे उस ओर। आंख उठाकर खुद को देखूं भी तो कैसे? इन आंखों में वो ऐसे बसे हैं कि अब न ख्वाब है न नींद। इस सेज पर अब चैन नहीं। मन तो ऐसे फड़फड़ा रहा है, कहां जाऊं? बिखरे बालों को अब क्या सवारूं? उन्होंने तो ऐसे अपना लिया मानो मैं उनकी हूं। अपनी लगन को कहते गला भर आया, पर जान गए वो मेरे मन की बात। फिर अब ये झिझक कैसी? मन तो दौड़ती लहर सजाकर लिपट गया उनसे। कैसी नादानी है कोई समझा दे तो। पर समझने समझाने से कभी कुछ हुआ है? दिख भी जाए तो भ्रम बता देते हैं। मानो तो बूंद मोती, नहीं तो छीटा। पहले तो कभी सोचना नहीं पड़ा, बस बहती गई सब कुछ साथ लिए। सब छूट रहा है, खो रही हूं, पर जाना तो है। मन डोलता डगमगाता है, कभी उस ओर कभी इस। पर रेवा मैं कैसे छोड़कर जाऊं? तब भी छठ से कह दिया था, मांडव में रेवा के दर्शन होंगे तभी रूपमती के कदम वहां पड़ेंगे। मेरा प्रेम अधूरा न रह जाए। जिसका जी जिसमें है वही उसका वास है। ताना दूं तो भी नहीं बोलोगे मुझसे? ये कैसी धुन की आंखें फेर डाली हमसे? ऐसा ना कहो, इन आंखों में खून उतर आया है। किसका? अभी ऐसी लगन है तो मिलने पर क्या गत होगी? जी करता है अपने नख से जमी को चीर दूं तो रेवा की लपटें बल खाकर फूट गिरे। भर पा गया अपनी ओख में उसे। दानी को Yeah.
तुमने रूपमती को देखा? देखना चाहोगे? मिलोगे? यहां से तो रेवा ही दिखती है। उसे नहीं देखना क्या? वही तो छोड़ने आई है मुझे। कब चला था याद नहीं। कई बार लगा पेड़ की ओट में या झरने के पार वो खड़ी है, फिर किसी चमकीली किरण सी ओझल हो गई। क्या रेवा सिर्फ मेरे मन में है? तुम्हारे मन की बात तुम ही जानो। इतनी अपसुधी कहां मुझे। तुम ही बताओगी। एक सवाल तो साथ दूसरे को ले आता है, कोई कहां तक जवाब दे। फिर भी यहां तक पहुंच गए तो पहुंच गए। खोजते खोजते कहीं खुद ही ना खो जाना। कहां ढूंढूं मैं उसे। तुम्हें कोई इशारा कर दो। किसकी तरफ से? सुन, बूंदों की तरस। कभी आंसू टपका, कभी पत्तों पर परस।
घोड़े तैयार हैं। हुजूर, घोड़े तैयार हैं। हम आ रहे हैं। फिर जा रहे हो? बढ़ के रोक लूं तो रह जाओगे आज मेरे कहने पर? मान जाओ कि फिर ना कहूंगी कभी। ठहरो आज मेरी खातिर। रहना जाऊंगा कहीं, लौट कर यहीं आना है मुझे तुम्हारे पास। फिर बढ़ता हूं पर तुमसे ही हर शुरुआत होती है मेरी। होना तो ऐसा ही चाहिए। न रहे अपने घर में तो बिखर जाता है स्वर। मेरे घर का मोती कंकड़ों से घिरा फिर मोती नहीं रहता। दब जाती है लौ उसकी, खो जाता है नूर उसका। तुम ही मेरा नूर हो।
Go by now.
बन पड़े कुछ यूं ही उन पर कि बन जाए वो ऐसे ही मेरी गिरफ्त में। इस बार जब वो आए तो फिर दोबारा ना जाने दूंगी। बेचारे सुल्तान, इस बार वो यह तिलस्म नहीं तोड़ पाएंगे। क्यों उन्हें इतना तंग करती हो? ये बात तो हमारी समझ के बाहर है। पहेलियां बुझाना तो उन्हें पसंद है ना? रानी माँ, शहर में चीख पुकार मची है, किले के दरवाजे बंद कर दिए हैं, पर लोग आसपास के गांव को भाग चले हैं। चारों ओर से आती हैवानी फौज का मंजर हश्र की घड़ी से कम नहीं। जमीन कांप उठी है, चट्टानों को लांग घायल दरख्तों को उजाड़ कर जैसे कोई जलजला आ रहा हो। कारिंदों का कहना है ये तूफान आदम खां की फौज है, मांडवगढ़ पर चढ़ाई होगी। सुल्तान बाज बहादुर अब तक नहीं लौटे, लूटमार से बचने के लिए सुलह तक की बात हो रही है। सुना है आदम खां रहम दिल नहीं, सुल्तान की खबर के लिए ठहरने का वक्त नहीं। घोड़े तैयार हैं, आप हुक्म तो दें। आशे निलमोही रात कहां गए जन्नत की झलक पाई जब पहली मर्तबा रूपमती के दीदार हुए। उसके दर से निकलते आबे रवां की महक को महसूस किया था मैंने। न जाने किस बिना पर मैंने ये ख्वाब देखने की जुर्रत की कि मेरे कदम उसकी दहलीज तक पहुंचेंगे। जब उसके वालिद रूपमती के जज्बात से आगाह हुए तो तैश में आकर उन्होंने रिवाजों के मुताबिक उसकी मौत का फरमान सुना दिया, मगर उसका यकीन कायम रहा अपने ईमान पर और खुदाई पर। उसका राग इतराता हुआ खुद से ही बधा बहता रहा। सदियों से फरेबी फनकार गढ़ते आ रहे हैं, मुझे यकीन दिलाया गया था कि तंग दिली से मायूस हैरान जहां में हिम्मत और ईमान कायम करने की कुव्वत है मुझ में, मगर शिकस्त खाई उस दस्त दराज से जिसने जहांपना के नाम पर रूपमती, मांडव और मुझे इनाम में चाहा।
मैं हार गया। मांडव की आबरू बरकरार रहेगी, फकत एक वो थी जो हीरा चाट कर आजाद हो गई। मेरा तो जियरवार ना ये जान नहीं पाया पर जिया। खोल दे मेरे हाथ। यहाँ की ठौर तुझसे किसने बोली? मैं नहीं डरता तेरे प्राण पीर से। क्या बांधा? सुनो,
क्या बांधा? जल, जलवायु, जल के तीर, कंठ और काया। थाम, शब्द सांचा, पिंड कांचा, टूटे नजर का तमाशा। सह। सब कुछ सहते हुए सर्प विष को कंठित किए अंकों और पासों के बीच से निकलता घने जंगल के आकार में मैं फिर से उठा। विष का प्रभाव कुरूप कठोर काया, तलवार से वस्त्र को निशब्द चीर, कायर सा दिशाहीन दिशाहीन। मुझ जैसा हीरा, मोती, कंकरों से घिरा हुआ। सदा
विधाय गाठा पड़े कैसे सुख जीता। खोया पा या हार पिरो फिर से। अलग अलग सखियां हैं, कोई नखरे से छेड़ रहा है, कोई कह रहा है गुस्से से, और कोई विनती करके उनको मना रहा है। छेड़ो ना छेड़ो ना मोहे छेड़ो ना छेड़ो ना मोहे छेड़ो ना नंद के सोना हूँ छेड़ो बड़ी देर भई घर जाने दे मोहे बड़ी देर भई घर जाने दे मोहे
बड़े देर भई घर जाने दमोए तोरी पैया पड़ू मोरी रोको ना गल मोए छेड़ो ना नंद के। एक सखी कह रही है कि तुम मुझे छेड़ो ताकि इस मोह माया से मैं छूट कर केवल उस छेड़ को याद रखूं जिसमें तुम ही तुम हो। छेड़ो मोए छेड़ो ना नंद के छेड़ो ना नंद के छेड़ो ना नंद के सुना हूँ छे। हिरन को माला दो। लामा दे माला। हार या जीत पर हार पिरो फिर से। हलकमी गोयत के खुशरो हलकमी गोयत के खुशरो हलकमी गोयत के खुशरो बुत परस्ती मी कुनत बाखल के आलों कारणी सुन नर दे सुन दे तन दे रे ना तर रे दानी दे ना दानी दे दन दे रे ना दानी दे दन दे ना दानी दे तन ना दे रे तुम दे देर तन दे रे ना तर रे दानी दे ना दानी दे हलकमी गोया हलकमी गोया के खुशरो हलकमी गोया के खुशरो बुत परस्ती मी कुनाद बाखल के आलों कारणी सों ना दे तुम दे तन दे रे ना तदर दानी दे ना दानी दे तदिन तन दे रे ना दानी दे दिन तन दे ना दानी दे। तू माशूक है मगर आशिकी का लिबास ओढ़े है। तेरा नजारा करने के लिए सिर्फ सर को झुकाना है मुझे। जिस मोहब्बत की शुरुआत कायनात के वजूद से पहले हुई उस मोहब्बत का इख्तिताम कैसे। ए माए नी जद रांझण आवे ता तू बूहे तेल चुआवी ए करके शगन जवाइयां वाले तू चुम सिर गल नाल लावी मदड़ा बोल न मुहो आखी नी तू मथे बत ना पावी ते परदेसी दी बां फड़ के ओ मेरी कब्र ते आन बठावी हीर मोई
विच हिजर राजन दे होया कैम इश्क दा डेरा हसदा चेरा मोई हीद विच हिजर राजन दे होया कैम इश्क दा डेरा हसदा चेरा लोकां कमलियां केरा पाया केरा चार च फेरा पर गया बेड़ा हीर उतारी बिच कबर दे उत्तों मिट्टी दा तेरा बिच हनेरा आन फरिश्ते पुछन लगी ओ कंजी कित डिठड़ा रांझन मेरा मैं पावां सेरा मैं आ गया। अब क्या? लिवाने आया हूँ। अब की दफा अकेला ना लौटूंगा। यहाँ तेरा कोई नहीं। की दफा अकेला ना लौटूंगा। जा खुद को ले साथ। जो मेरा है सुरब के हवाले कर। गौर से सुन। अब जा। फिर आना ना।
स्वानो अल्लाह फिर स्वानु वाले हो मिया जाने वाले जाने वाले आने वाले आने वाले जाने वाले मिया हो मिया जाने वाले स्वानु अला देखता हूँ तेरे मिया जाने वाले आना जाना तुसी दिल ले आवे गले लग जा तरसा मत वाले हो मिया जाने वाले जाने वाले जाने वाले जाने वाले जाने वाले मिया हो मिया जाने वाले स्वानो अल्लाह आदिकसों फिरिया स्वानो वाले हो मिया जाने वाले आंदा जांदा तुसी आंदा जांदा तुसी दिल ले ले सजाए न गले गले लग जा तरसा मता वाले हो मिया जाने वाले जाने वाले जाने वाले जाने वाले मैं दिन रात इस रेत को रोकती इसके पैरों के पास प्यासी तरसती मैं दिन रात इसे इससे बचाती इस कैद को काटती मारती मन झोंकती आग में खुद को झुलसती लाश सी इस बांध से सर फोड़ती घबर रोती इस खेत के सन्नाटे को मलती पत्थर से बदन जलती दूध को नहाती सफेद सपनों में याद करके इस रिक्त को लहू से भरती पर यह पत्थर कभी नहीं बोला कुछ एक बूंद भी नहीं पिघला बोल कुछ बता कुछ दे मुझे छोड़ पिघलने दे ले पकड़ और बांध थिरक मेरी छाती पर मैं जाती
पहला उजला भीतर और चारों ओर आग सर्प विष से उज्ज्वलित नग्न आकारों से अंकित अनगिनत क्षणों का जीवन मेरे सामने केवल मैं बिना मेरे भीतर और चारों ओर आग क्यों निशा का रंग ओढ़े मेरे पास किसी और की तरफ से आता है सांप का बहाना मत कर उसने तो तुझे अनगिनत बार डसा था मेरा पीर बिखरा दिन बीते जल में समाहित मेरा मन बेमन आकाश की नीलिमा तरल तरंगों में समाई सुना लौट कर पंछी फिर बोला पा देगा
मतवा